आपको दिखाएंगे कनेक्टर कैसे लगाते हैं। कनेक्टर मैंने ऑलरेडी पहले लगा चुका हूँ और FDC 12 वोल्ट 4 एम्पेयर की सप्लाई लगाएंगे कैमरों में। उसके अलग अलग वायर है ना कैमरे के, उसमें जॉइंट कर रहा हूँ। हाँ, थोड़ा टाइम लगेगा। ये 8 चैनल का DVR है हिगविजन का। हिगविजन टर्बो HD DVR 7200 सीरीज है। इसकी क्वांटिटी है H.265 up to 8 MB। ये VNC कनेक्टर है ना, उसको DVR की VNC उसमें लगाएंगे एक एक करके बारी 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 बारी। मैंने 7 कैमरे लगाए हैं, 7 कैमरों की वायरिंग मैंने लगा दी है इसमें। अब इसमें सप्लाई जोड़ेंगे। सप्लाई के प्लस जो तार है वो रेड है करंट का, और ब्लैक है वो माइनस का है। तो जिस हिसाब से कनेक्शन किए हैं हमने उस हिसाब से सप्लाई मैंने लगा दी है। इसमें लाल वाला प्लस है और ब्लैक वाला माइनस है। ये DVR का अडेप्टर है 12 वोल्ट 2 एम्पीयर का। ये DVR में लगा दिया है। फिर ये माउस है DVR वायर वाला, जो इसकी USB के अंदर DVR में डाल दिया है।